हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू TKR। अच्छा जी, जो है ना वीकेंड की रात है, आप लोग रश देख सकते हैं। मैं आप लोगों को TKR किचन के चीफ से मिलवाता हूँ और उनसे बातें करते हैं। सो लेट्स गो। जी बच्चा जी, आज वीकेंड की रात है, आप देख सकते हैं कितने मेहमान आए हुए TKR पे। तो आप क्यों घर में बैठे हुए हैं, आए ना जी, दमपोख से मज़े ले। बारिश भी शुरू है माशाल्लाह, तो आए जी। बारिश भी है और जो है ना ट्राउट फिश है, ट्राउट फिश भी है हमारे पास, जो हमें रेट दे रहे हैं ठीक, लेकिन ये ट्राउट कहीं पे नहीं मिलता है, 1700 रुपये पर केजी। तो नाम याद रखे, TKR ताहिर खान रेस्टोरेंट। यस फुल है जी। अच्छा, स्पेस नहीं है बिल्कुल भी। ये सारे वेटिंग में खड़े हैं। जी जी, ये सारे वेटिंग पे। अच्छा, लिस्ट दिखाइए। ये देख ली सर, ये आज की वेटिंग, ये इसके अलावा ये भी है, ये चेक कर सकते हैं जी। मतलब लोग आए हुए हैं। जी जी सर, आज रश बहुत ज़्यादा है। घंटे हो गए जी, काफ़ी देर से लोग यहाँ पे वेट कर रहे हैं।